अस्सलाम वालेकुम। रिपेयरिंग हब में वेलकम करते हैं। आज हमारे पास आया हुआ HP का G1 640 4 जनरेशन का जो मदरबोर्ड है, आप देख सकते हैं। ये 5 सीरीज़ 4 जनरेशन का i5 4 जनरेशन का मदरबोर्ड है। इसमें इशू आ रहा है, हम जैसे ही इसके अंदर पावर इन कर रहे हैं तो ये रैम भी लगी हुई है इसके अंदर और 5 टाइम रेड लाइट दे रहा है। और ये किसी कस्टमर से ने दुकानदार को दिया था, जिस दुकानदार ने उसकी मेन को हीट मार दी, रीबोलिंग कर दी। बायोस इसमें नहीं लगी हुई थी, वो भी निकाल के खा गया। फिर हमने नई बायोस राइट कर इसके अंदर रीड कर लगाई है और फिर अभी भी इसके अंदर 5 बीप का इशू आ रहा है। तो अब हम इसको चेक करते हैं। ADP किसी ने इसकी चेंज कर ली है शॉपकीपर ने। तो अब हम इसको रिज़ॉल्व करते हैं। आपको दिखा दूं कि रैम के वोल्टेज बन रहे हैं 1.5, देख सकते हैं आप। रैम के वोल्टेज भी बन रहे हैं, मगर ये 5 बीप भी दे रहा है। और आपको चेक कराऊं कि ये प्रोसेसर के वोल्टेज ओके है, ग्राफिक के वोल्टेज ओके है। बायोस हमने 100% टेस्ट कर लगाई हुई है, चेक कर जब ये 5 बीप पे आया और सारे वोल्टेज बन रहे हैं। सिर्फ एक जो है हमने जो डायग्नोस किया है वो है इसमें 3.3 की रैम के जो वोल्टेज होते हैं, जो मेन को और प्रोसेसर को कनेक्ट करते हैं, वो मिसिंग है। तो अब हम यहाँ आपको चेक कराते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये जो यहाँ से जो इसके जो वोल्टेज है ये मिसिंग है। तो अब हम इसको जंप कर फिर चेक कराते हैं आपको। ओके, देख सकते हैं कि हमने ये जो रिस्टन है, आपको चेक कराता हूँ मैं। तो ये वाली जो रिस्टन है, इसको हमने किया है जंप। ये जंप किया हमने सोल्डिंग वायर से। और अब आपको चेक कराता हूँ कि ये हमने ये हमने पावर लगा दिया। आप देख सकते हैं ये ग्रीन लाइट पे आ चुका है। और अब आपको डिस्प्ले भी चेक करा देते हैं। ये मैं इसके अंदर लगा रहा हूँ डिस्प्ले केबल। ये हमने डिस्प्ले केबल अटैच कर ली है। ये इसमें पावर है और ये भी रीस्टार्ट हुआ, बायोस सेफ हुई है। और ये आप देख सकते हैं फ़ैन इसका रिन्यू चल रहा है। और अब बायोस डिस्प्ले आता है तो आपको चेक कराते हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, ये LCD हमने इससे अटैच की हुई है। और ये डिस्प्ले आप नोटिस करें कि ये इसका होम हो चुका है। तो इसमें जो मसला आ रहा था वो ये रिस्टन का था। किसी शॉपकीपर ने मेन को हीट दे दी। काम सिर्फ 5 बीप की वजह से इसमें 5 बीप आ रही होगी, उसने मेन को हीट दे दी, बायोस निकाल ली थी और कस्टमर को ऐसे ही वापस रिटर्न कर दिया कि नहीं बन रहा, मेन में से मसला आ रहा है। तो ये हमारे पास कस्टमर डायरेक्ट लेकर आए और हमने इसको इजीली सोल्व कर लिया है, सिर्फ एक जंपर की वजह से। ओके, वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब लाजमी कीजिए। क्या ओके, अल्लाह हाफिज़।